पेट भी है। ओ टर्टल, वाओ जैसी। ओ सीएनजी ऑटो रिक्शा के ऊपर बेबी टर्टल के ऊपर एक और बेबी टर्टल। ओ नो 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 नो, वेरी नाइस। ये तो कैसे हो सकता है? वाओ वेरी नाइस पक्षी, एक और पक्षी, वाओ वेरी नाइस। ओ नो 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 नो, वाओ एक और पक्षी। यहाँ पर तो बहुत सारे पक्षी हैं। ओ फ्लावर, वेरी नाइस फ्लावर, ये तो बहुत ही अच्छा फ्लावर है। ओ नो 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 नो, वाओ वेरी नाइस पक्षी, वेरी नाइस। ओ ट्रैक्टर, ओ ट्रेन लग्जरी, वाओ वेरी नाइस। ओ वेरी नाइस, ये तो टर्टल है, वेरी नाइस गाइस। ओ नो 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 नो, कितनी हरियाली है यहाँ पर तो। ओ नो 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 नो, कितनी सारी फिश है, वेजिटेबल है। ओ नो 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 नो, फ्रूट भी है, वाओ वेरी नाइस। ओ वाओ मंकी एनिमल भी है यहाँ पर। ओ वाओ पक्षी भी है यहाँ पर, लगता है बहुत सारे जानवर हैं। ओ नो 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 नो, वाओ वेरी नाइस, ये तो बहुत ही प्यारा है गाइस। ओ वाओ वेरी नाइस। तो फिश तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? ओ वाओ टमाटर, ओ वाओ वेरी नाइस। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, घंटी वाला बटन जरूर दबा दो। वीडियो देखने के लिए बहुत